हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू सुफियान चैनल। आज हम इंग्लिश का लेसन नंबर 2.2 नेचर क्रिएटेड मैन एंड वुमेन एज इक्वल के क्वेश्चन आंसर्स डिस्कस करने जा रहे हैं। सो लेट्स बिगिन। टेक्स्ट बुक का कर लेते हैं। तो टेक्स्ट बुक में हमारा क्वेश्चन नंबर 1 है, मेक अ लिस्ट ऑफ ब्यूटीफुल नेचुरल सराउंडिंग ऑफ द हाउस। चलिए आंसर देखते हैं। फ्रेंड्स, इसका आंसर है स्मॉल स्ट्रीम, क्रिस्टल क्लियर वाटर, कॉमा येलो मस्टर्ड फ्लावर्स, कॉमा बियरिंग फ्लावर्स। तो चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 2 में है, व्हाट हेल्प डिड लंथोई नीड फ्रॉम हर मदर। सो आंसर इज शी नीडेड सम पॉइंट्स फॉर हर डिबेट फ्रॉम मदर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन। फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्हाट डिड लंथोई फादर्स वर्क एज। आंसर इज लंथोई's father work as a social worker and lawyer। फ्रेंड्स, आप सेंटेंस में लिखो या एक वर्ड में लिखो, कुछ नहीं होता है। आप एक वर्ड में लिखना चाहते हो तो एक वर्ड में लिख दीजिए, सेंटेंस में लिखना है तो सेंटेंस में लिख दीजिए, ऐसा कोई कुछ नहीं है। फ्रेंड, फोर्थ क्वेश्चन में दिया है, इन व्हाट वे डिड टॉम्बा कंट्रीब्यूट टूवर्ड्स आशंवी सक्सेस। तो आंसर है इसका, टॉम्बा कंट्रीब्यूट टूवर्ड्स आशंवी सक्सेस who advocates the cause of women। फ्रेंड्स, चलते हैं फिफ्थ क्वेश्चन पर। फिफ्थ क्वेश्चन दिया है, हाउ डिड मदर एक्सप्लेन लंथोई's टॉपिक फॉर हर स्पीच एट स्कूल। सो आंसर इज मदर एक्सप्लेन लंथोई by giving some points on men and women are equal। Friends, sixth question is, how is the role of a mother honored and praised। Answer is, mother is a fountain of love in family। Motherhood has been glorified and women accept the challenges in life to become a mother। तो फ्रेंड्स, सेवेंथ क्वेश्चन में दिया है, what are the achievements of modern women। तो फ्रेंड्स, इसका आंसर दिया है, the achievements of modern women are mountaineers, naturalists, astronauts, scientists, soldiers and political leaders। चलते 8 क्वेश्चन पर, व्हाट सोशल जस्टिस डज द एजेस ऑफ यूनाइटेड नेशन गारंटी। फ्रेंड्स, ये आंसर पॉइंट्स में डिवाइडेड है। फर्स्ट पॉइंट इज इक्वल एक्सेस टू बेसिक सोशल सर्विसेज इंक्लूडिंग हेल्थ एंड एजुकेशन। सेकेंड पॉइंट, इक्वल पार्टिसिपेशन इन पॉलिटिकल एंड इकोनॉमिक डिसीजन मेकिंग। थर्ड पॉइंट, इक्वल रिवॉर्ड फॉर इक्वल वर्क। फोर्थ पॉइंट, elimination of discrimination and violence against women। चलते हैं 9th क्वेश्चन पे। 9th क्वेश्चन दिया है, what vision meets her eye when Lanthoi rushes outdoors। फ्रेंड्स, इसका आंसर है, when the Lanthoi rushes outdoors in the bright morning sun, the blue sky meets the range of eastern mountains। तो फ्रेंड्स, हमारा टेक्स्ट बुक के क्वेश्चन आंसर्स कंप्लीट हो चुके हैं। फ्रेंड्स, अब हम आगे चलते हैं। इंग्लिश वर्कशॉप जो कि टेक्स्ट बुक के पीछे दिया गया है, तो इसका क्वेश्चन नंबर 1 है, फाइंड फ्रॉम द लेसन वर्ड्स और फ्रेजेस दैट मीन द फॉलोइंग। तो कलर्स का आएगा ह्यूज, स्पेलिंग बोल दो ताकि आपको अच्छे से अंडरस्टैंड हो जाए, HUES। बी, अ पर्सन हु राइट्स फॉर न्यूज़पेपर्स और मैगजीन्स, जर्नलिस्ट। Make a difference between discriminate, D, cry over, lament, E, explain in detail, throw light on, F, abilities and qualities, potential, same availability, equal access, H, a person who brings about a social or political change। इसका आंसर आएगा फ्रेंड्स, सोशल वर्कर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ दिया है, पिक आउट 5 कंपाउंड वर्ड्स फ्रॉम द लेसन। तो यहाँ फर्स्ट वर्ड है, मैंने कुछ लिखा हो तो आप चेक कर लीजिए। फर्स्ट, क्रिस्टल क्लियर, कोर्टयार्ड, रीडिंग रूम एंड मिडिल एज, माउंटेन रेंज। तो ये 5 आपको ढूंढना है, आपको ज़्यादा ढूंढना है तो आप ज़्यादा भी ढूंढ सकते। तो हमारा क्वेश्चन नंबर 3 का फर्स्ट वन दिया है, द वर्ल्ड इज फुल ऑफ इनइक्वालिटीज। तो हमें हु साइड में लिखना है टॉम्बा, टू हुम में लिखना है लंथोई, और व्हेन और वाई में लिखना है व्हेन ही इज डिस्कसिंग विद
when he is discussing equality with his daughter. फ्रेंड्स तो आगे बढ़ते हैं. सेकंड में लिखा है आई वॉन्ट टू डू समथिंग इंटरेस्टिंग. तो हु सेड में लिखना है लंथोई. टू हुम में लिखना है आशंगी. और व्हेन और वाई में लिखना है व्हेन शी वांट्स टू डिस्कस समथिंग विद हर मदर. आगे बढ़ते हैं. फ्रेंड्स हमें थर्ड में लिखना है. थर्ड में दिया गया है इट इज़ अगेंस्ट द विल ऑफ गॉड. तो हमें हु सेड में लिखना है आशंगी. टू हुम में लिखना है लंतोई. और व्हेन और वाई में लिखना है सबजुगेशन ऑफ वुमेन. आगे चलते हैं. फ्रेंड्स फोर्थ में दिया है आवर होम इज़ फुल ऑफ लव. तो हमें हु सेड में लिखना है लंथोई. टू हुम में लिखना है आशंगी. और व्हेन और वाई में लिखना है व्हेन शी इज़ डिस्कसिंग जेंडर इक्वल विथ हर मदर. फ्रेंड्स फिर आगे चलते हैं. फ्रेंड्स तो फोर्थ वाले में दिया है वी कैन अफर्म अलॉन्ग विद यूनाइटेड नेशन दैट मेन एंड वुमेन आर इक्वल. तो हमें हु सेड में लिखना है आशंगी. लंथोई में मतलब टू हुम में लिखना है लंथोई. और व्हेन और वाई में लिखना है. जानता हूँ बहुत बड़ा है तो आपको स्पेस लगे तो आप नोटबुक में लिख देना. व्हेन लंथोई आस्क्ड हर अबाउट प्रोविजंस अवेलेबल टू इनेबल to express their potential and themselves free from suppression. तो फ्रेंड्स हमारा 2.1 नेचर क्रिएटेड मैन एंड वुमेन एज इक्वल का फुल क्वेश्चन आंसर्स हो चुका है. आप सोच रहे होंगे कि मैंने वार्मिंग अप क्यों नहीं दिया, क्योंकि वार्मिंग अप सिंपल है, आप खुद से भी कर सकते हो. अगर आप चाहिए तो कमेंट सेक्शन में मुझे बता दीजिए, मैं आपको वो सेंड कर दूंगा. तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए और न्यू हो तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन का दबाना ना भूलें. और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा. थैंक यू.